रेडी स्टार्ट। दृष्टि बेटा गलत हो रहा है। करना क्या है, ये वाला पहले इसको ऐसा जोड़ो कि 11 आ जाए। ऐसा नंबर लिखना है कि इन सब तीनों का जोड़ 11 आ जाए। और इसको भी मिटाओ। छः एक में कुछ ऐसा जोड़ो कि 11 हो जाए। दीपा 6 में 1 जोड़ोगी कितना होगा? 7 में कितना जोड़ोगी 11 हो जाए? 7 यानी 11 में 7 घटा दो। 4। वेरी गुड, शाबाश। दृष्टि का गलत हो गया है और दीपा का बिल्कुल सही है। शाबाश बोलो।